नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन कुमार। अभी सर्दियों का मौसम शुरू हो गया, तो सर्दियों के मौसम में खांसी की समस्या, वायु की समस्या अधिक हो जाती है। सर्दियों में दर्द बहुत होता है शरीर में। सर्दियों में गला फंस जाता है, गले में खराश हो जाएगा, छाती में कफ बलगम जमा हो जाता है, नाक बंद हो जाता है। बहुत सारी समस्याएं सर्दियों में होती है। तो इन सब को दूर करने के लिए मैं कुछ घरेलू उपाय बताऊंगा और प्राणायाम बताऊंगा। अगर आपका नाक बंद है तो नाक में सरसों का तेल डालें। और सर्दियों के मौसम में सबसे अधिकांश ये रोग इसलिए होता है कि हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम कमजोर हो जाता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता घट जाता है। इसके कारण ये सब चीजें हो जाती है। तो अपना रेस्पिरेटरी सिस्टम को ठीक करने के लिए हम भस्त्रिका प्राणायाम, कपालभाति प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम और उज्जाई प्राणायाम, ये 4 प्राणायाम को हम कर सकते हैं। इन 4 प्राणायाम के अभ्यास से हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम मजबूत हो जाएगा और ये सब रोग दूर हो जाएगा। और इसके साथ साथ अगर हम आयुर्वेद की शरण लें, थोड़ा सा जैसे तुलसी के पत्तों का रस पिए, उसमें थोड़ा सा अदरक का रस 1 से 2 बूंद मिला दें, थोड़ा सा शहद मिलाकर पिएंगे तो भी कफ रोग दूर हो जाता है। अगर बच्चों को कफ की समस्या है तो थोड़ा सा तुलसी के पत्तों का रस, थोड़ा सा 1 बूंद अदरक और आधा चम्मच शहद मिलाकर पिलाएंगे, उससे भी उनका कफ दूर हो जाएगा। जिनका गला खराब रहता है वो थोड़ा सा मुलेठी, थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़ा सा मिश्री का मिश्रण बना के उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और सर्दियों के मौसम में जिनको कफ की समस्या है, दही छाछ थोड़ा बंद करें और ठंडे पानी का सेवन ना करें। जिनको मोटापा है और कफ की समस्या है वो थोड़ा गर्म पानी पिए, इससे भी कफ रोग दूर हो जाता है। दूध में थोड़ा सा हल्दी मिलाकर भी पिएंगे, उससे भी कफ रोग दूर हो जाता है। दूध में आप शिलाजीत मिला के भी पी सकते हैं, उससे भी कफ रोग दूर हो जाता है। और इसके साथ आप प्राणायाम प्रतिदिन करें, 4 से 5 प्राणायाम करेंगे, कपालभाति, भस्त्रिका, उज्जाई और अनुलोम विलोम। आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम मजबूत हो जाएगा और आपका कफ की समस्या है, कफ बनना बंद हो जाएगा। और आप सबसे पहले भस्त्रिका प्राणायाम करेंगे 2 से 3 मिनट। उसमें आप लंबा गहरा श्वास लेंगे और श्वास छोड़ेंगे। ये था भस्त्रिका प्राणायाम। और भस्त्रिका प्राणायाम के बाद आप कपालभाति प्राणायाम करेंगे। कपालभाति प्राणायाम में पेट अंदर और सांस बाहर, ये 1 सेकेंड में 1 बार करेंगे। 5 से 10 मिनट आप कपालभाति प्राणायाम भी प्रतिदिन करें। और आप उज्जाई प्राणायाम भी कर सकते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम को मजबूत बनाने के लिए, गले की प्रॉब्लम के लिए, पार्किंसन के लिए, गले का कोई भी रोग हो उज्जाई प्राणायाम से ठीक हो जाएगा। उज्जाई प्राणायाम में गले को टाइट करके लंबा गहरा श्वास भरेंगे और श्वास को रोक के रखेंगे और यथाशक्ति रोकने के बाद अपने दाहिने नाक को बंद करेंगे और बाएं नाक से श्वास को छोड़ देंगे। 3 से 5 बार इसको भी करेंगे। और चौथा प्राणायाम करेंगे अनुलोम विलोम प्राणायाम। दाहिने नाक को बंद करेंगे, बाएं से श्वास लेंगे और दाहिने से छोड़ देंगे, फिर दाहिने से श्वास लेंगे और बाएं नाक से छोड़ देंगे। क्रमबद्ध तरीके से करेंगे। ये था अनुलोम विलोम प्राणायाम।
और सर्दियों में विशेषकर शरीर को गर्म बनाने के लिए आप गिलोय का इस्तेमाल करेंगे। सर्दियों के लिए सबसे अचूक औषधि है गिलोय। गिलोय का आप काढ़ा पी सकते हैं और गिलोय को किसी भी तरीके से आप इस्तेमाल करेंगे, आपको कफ खांसी से और सर्दी से, ठंडी से राहत मिल जाएगा। अगर आपको ठंड ज़्यादा लगती हो तो आप गिलोय का प्रयोग करें। अगर आपको कफ की समस्या है तो तली भुनी चीज़ें, घी, तेल इत्यादि का प्रयोग थोड़ा कम करें और सादा भोजन लें, आपको कफ की समस्या से राहत मिल जाएगा। तो सर्दियों के मौसम में आप अपने सेहत का खास ख्याल रखें और सुबह-सुबह कम से कम तुलसी के 2-4 पत्तों का सेवन ज़रूर करें। इससे आपको कफ की समस्या से बहुत ही राहत मिलेगा। नमस्कार।